ये वीडियो में हम देखेंगे कि मेथड टू स्टडी हार्ट साउंड, मतलब हार्ट साउंड को हम कहाँ कहाँ सुन सकते हैं। सो हार्ट साउंड को सुनने के लिए 3 मेथड्स है। एक है स्टेथोस्कोप, माइक्रोफोन और फोनोकार्डियोग्राम, जिसमें हम फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड को स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, थर्ड हार्ट साउंड को हम माइक्रोफोन से सुनते हैं और फोर्थ हार्ट साउंड को हम फोनोकार्डियोग्राम से सुन सकते हैं। मतलब फोर्थ हार्ट साउंड जो है उनको हम सिर्फ ग्राफिकली रीड कर सकते हैं थ्रू फोनोकार्डियोग्राम। सो ये है हमारे ऑस्कल्टेशन एरियाज। ऑस्कल्टेशन एरियाज मतलब जहाँ हम हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। सो ऐसे 4 एरियाज है जहाँ हम हार्ट साउंड को सुन सकते हैं, जिसको हम ऑस्कल्टेशन एरियाज बोलते हैं। तो सबसे पहले हमको उसमें ये डायग्राम को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें ये है स्टर्नम की है बॉडी, ये है उसका मैनुब्रियम और ये इसका लोअर एंड जिसको हम ज़िफॉइड प्रोसेस बोलते हैं। ये सारे जो आपको लाइंस दिख रहे हैं ये है रिब्स, फर्स्ट रिब, सेकेंड रिब, थर्ड रिब, फोर्थ रिब, फिफ्थ रिब। फर्स्ट और सेकेंड रिब के बीच में जो स्पेस होगी उनको हम क्या बोलेंगे, इंटरकोस्टल स्पेस। तो ये है फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस। सेकेंड और थर्ड रिब के बीच में जो प्रेजेंट होगी वो क्या होगी, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। ऐसे ही थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। ये हो गए लेफ्ट साइड वाली रिब्स और उनके स्पेस। सिमिलरली होगा राइट साइड में और होगा यहाँ पे राइट इंटरकोस्टल स्पेसेस। सो ये है डायग्राम। सो इसी में ऑस्कल्टेशन एरिया देखेंगे। सो पी स्टैंड फॉर पल्मोनरी एरिया, ए फॉर एओर्टिक एरिया, टी फॉर ट्राइकस्पिड एरिया और एम फॉर मिट्रल एरिया। सो ये 4 ऑस्कल्टेशन एरियाज होते हैं जहां हम हार्ट साउंड को सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप के यूज से। जिसमें हम देखते हैं कि जो मिट्रल एरिया है वो यहाँ प्रेजेंट है, मतलब मिट्रल एरिया प्रेजेंट है बिटवीन 5th एंड 6th रिब। मतलब मिट्रल एरिया कहाँ होगा, 5th इंटरकोस्टल स्पेस में, और ये 10 सेंटीमीटर होता है मिड क्लेविकुलर लाइन से। ये हो गया मिट्रल एरिया। ट्राइकस्पिड एरिया आपको कहाँ दिख रहा है, लोअर एंड ऑफ स्टर्नम में प्रेजेंट होता है। उसके बाद है पल्मोनरी एरिया। पल्मोनरी आपको कहाँ दिख रहा है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, और कौन से साइड पे, लेफ्ट में। तो पल्मोनरी एरिया प्रेजेंट होता है लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में। सिमिलरली है एओर्टिक एरिया। एओर्टिक एरिया कहाँ प्रेजेंट है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में। क्यों, क्योंकि ये सेकंड और थर्ड रिब के बीच में। सो एओर्टिक एरिया होता है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, कहाँ होता है, राइट साइड में। सो द एओर्टिक एरिया इज प्रेजेंट एट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑन द राइट साइड। ये हो गए इनके लोकेशन। और जो ट्राइकस्पिड और मिट्रल एरिया, यहाँ हमें फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देता है, और एओर्टिक और पल्मोनरी एरिया में हमें सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देता है। तो ये था हार्ट के ऑस्कल्टेशन एरियाज। इनको हम अभी थ्योरेटिकली भी समझ लेते हैं। सबसे पहले है मिट्रल एरिया या बाइकस्पिड एरिया। कहाँ होता है मिट्रल एरिया और बाइकस्पिड एरिया, 5th इंटरकोस्टल स्पेस में। सो इट इज प्रेजेंट ऑन लेफ्ट 5th इंटरकोस्टल स्पेस 10 सेंटीमीटर फ्रॉम मिड क्लेविकुलर लाइन। और यहाँ पे हमको कौन सा साउंड सुनाई देता है, फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देता है। मिट्रल एरिया मतलब क्या क्लोज होगा, क्लोजर ऑफ मिट्रल वाल्व। ये हो गया मिट्रल एरिया। फिर इसके बाद है ट्राइकस्पिड एरिया, है ना। ट्राइकस्पिड एरिया कहाँ होता है, लोअर एंड ऑफ स्टर्नम में। सो ये कहाँ होगा, लोअर एंड ऑफ स्टर्नम में प्रेजेंट होगा। यहाँ पे भी कौन सा हार्ट साउंड सुनाई देगा, फर्स्ट हार्ट साउंड। ट्राइकस्पिड एरिया मतलब यहाँ पे क्या होगा, क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड वाल्व के सुनाई देगा। पहले था मिट्रल एरिया। सो मिट्रल एरिया में क्या हो गया, मिट्रल वाल्व क्लोज हुई। ट्राइकस्पिड एरिया में क्या हुई, ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज हुई। उसके बाद नेक्स्ट जो एरिया है पल्मोनरी एरिया। तो पल्मोनरी एरिया कहाँ था, लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। और एओर्टिक एरिया कहाँ था, राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। यहाँ पे हमको क्या सुनाई देगा, सेकंड हार्ट साउंड। वही यहाँ पे दिया है कि पल्मोनरी एरिया कहाँ होता है, लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में। कहाँ होता है पल्मोनरी एरिया, लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, नियर द लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर। यहाँ कौन सा साउंड सुनाई देता है, सेकंड हार्ट साउंड। और ये क्यों सुनाई देता है, ड्यू टू क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वाल्व। लास्ट एरिया है एओर्टिक एरिया। एओर्टिक एरिया कहाँ होता है, राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में होता है, और यहाँ पे भी सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देता है। सो उसके बाद है एओर्टिक एरिया, जो कि राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में प्रेजेंट होता है, और यहाँ पे हमें सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देता है। और ये क्यों सुनाई दिया, क्योंकि यहाँ पे क्लोजर ऑफ एओर्टिक वाल्व होता है। सो ये थे हमारे हार्ट के 4 ऑस्कल्टेशन एरिया, उनके लोकेशन और उनके साउंड। एक बार शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं, जिसमें है ट्राइकस्पिड और मिट्रल एरिया, जहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देगा। एओर्टिक और पल्मोनरी एरिया, जहाँ पे सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देगा। एओर्टिक एरिया कहाँ होता है, राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, और पल्मोनरी एरिया होता है लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में। ट्राइकस्पिड एरिया होता है लोअर एंड ऑफ स्टर्नम पे। मिट्रल एरिया होता है लेफ्ट 5th इंटरकोस्टल स्पेस में 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द मिड क्लेविकुलर लाइन। सो ये थे हार्ट के ऑस्कल्टेशन एरिया। ऑस्कल्टेशन एरिया मतलब जहाँ हम हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। सो ये थे हार्ट साउंड। ये सारे स्कैन नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।